आज देख सकते हैं इधर बारिश गिर रहा है बहुत तेज मोतिहारी में। पूरा भीग गया है, देख रहे कपड़ा पूरा भीग गया है। अंदर में बारिश की संभावना से खतरी चौक पे इतना पानी 3 बार कूद चुके। आप ही बोल दीजिए, बोल दीजिए, बोल दीजिए कुछ। महाराज आखिर बोलने में क्या, इधर ही बोल रहे, इधर ही बोल दीजिए साहब।